जो नमस्कार जो कहे थोड़ा चाट कर पूरा बंटी भाई कौन कहते ना नमस्कार अरे मिश्र लिटिल लिटिल नमस्कार बहुत नमस्कार मासे जाए मुंडो खाईदेले नानी आएगा हौडी आमर बस नाडा टिकटा दिन राति 24 घंटा खाली वीडियो कॉल रे पिकनिक जा मटन करिया हेलो मेन मेन लोग जा सब आसी देखो ना सुनना पिला देखो किसी जानना आम सुनना पिला शांति आसी बस आमर देख सत्य है ना हसु ना हसी दियो नहीं दादा नाना नमस्कार Kita
ब्लॉक करे वीडियो ने जल्दी टाइम है जल्दी आसो आदित्य वीडियो को कौन करतु आसो लंबा है मात्र वीडियो ए भितरे का कौन कहयार अछि जदी कहि दियो ये भाई हरे कृष्ण ए मु स्टार्ट करछि मु स्टार्ट करछि रो मु स्टार्ट करछि आमे तो अगाधुआ जागो पिकनिक तृतीय अध्याय को स्वागत तृतीय अध्याय संपूर्ण ओडिया मु रंजित कुमार पाड़ी आपनको स्वागत करछि हमर आज पिकनिक रो तृतीय अध्याय पार्ट 3 एटा कोन पाकड़ा छोड़ आरंभ करो बारिया पत्थर पत्थर तो चारियाडे पत्थर मोया पत्थर ए ऊपर जा जूम कर बारिया पत्थर हला हमें किसी कहले नहीं ए पाड़े वाला हमें तो कहेंगे फ्रेंड आओ ब्लॉग यार फोकस करो बोलवारे सो मु रंजित कुमार पाड़ी आपको स्वागत करछि हमर रंजित ब्लॉग्स चैनल रे जेमिति कि हमें सकाळे स्टार्ट करथिले हमें पिकनिक जाउछे हमर फैमिली सहित सो हमें फैमिली रे पहुंच भी गलु पिकनिक रे रुसे भी सरी गलानी एबे चिप्स बसा चलछि सो चिप्स चलाउछन्ते हमर दादा भाई चलाउछन्ते हमें आस्तु थोड़ा माने पानी रे डिए बुडिया पे गाधया पे नहीं पानी रे डिए बुडाउडी करी पळियो घरु हो बोले हमर पानी बेसी हेलो पानी आइलो पानी डा उतरे पे तो हमें एते जण अछु पानी हमर पानी हेला गले रे से मोबाइल अरे तो मोबाइल रे हेला कैमरा पाखु इडी कैमरा हेड सेड आविर्भाव वाले हम छकाई लाली गरम करे इडी रे वीडियो सो एज ए ब्लॉगर मैं आपण मानको स्ट्रांगली रेकमेंड करछि आपण भी ए जगह को आसंतु एक्सप्लोर करंतु बहुत बढ़िया जगह आपण संग मान सह आसंतु कि आपण फैमिली सह आसंतु आसी बुलाबुली करी जाओ हां बस आपण पेंट शर्ट टावल टावल चोटी फोटी जा भी धरी आसंतु तांको भलिया बसी तांको भलिया बसी साइड रे धीरे नले मो भलिया वीडियो करी तेल डे लगे हां तेलोडी गांते सो ए लास्ट टू सेट फोकस कर देखो एते कोई मु मोर वक्तव्य शेष करछि भूल थिले क्षमा करी तो हमें आइछु पिकनिक को तापरे कोन ला मु जणा गाधो जो